गाइस हमारे इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D गेम में न्यू कंस्ट्रक्शंस को ऐड किया गया है। गाइस गेम डेवलपर ने बोला है कि इस कंस्ट्रक्शन पे अभी आधा ही काम हुआ है, जब तक अपडेट आता है इस पे पूरा काम हो जाएगा। तो गाइस हो सकता है इस बार के अपडेट में आप लोगों को स्कूल भी देखने को मिल जाएगा। और ये कंस्ट्रक्शन में क्या क्या चीजें ऐड होने वाली हो जानने से पहले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। अगर आपको भी कोई चीट कोड पता है तो कमेंट में बताना। गाइस ये कंस्ट्रक्शन का काम देख के ऐसा लग रहा है कि कार शोरूम के बगल में ही खुला होगा। इस बार के अपडेट को जल्दी से अपडेट कर लेना, क्योंकि इस बार के अपडेट में आप लोगों को अपडेट का भंडार मिलने वाला है।